हेलो गाइस, वेलकम टू अब्बास मोबाइल ऑफिशियल। दोस्तों, मेरे पास एक Redmi 5A मॉडल नंबर का सेट है और इसमें टल्क बैक लगा हुआ, यानी अगर हम इस पर फिंगर प्रेस करते हैं तो कुछ इस तरीके से ये आवाज़ करती है सेट। ठीक है, देखिए यहाँ पर कुछ इस तरीके से ये आवाज़ कर रही है। तो आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि इस प्रॉब्लम को किस तरीके से सॉल्व किया जाएगा, इसको किस तरीके से बंद किया जाएगा। अगर आप एक उंगली से इसको प्रेस करते हैं, कहीं भी इसको स्क्रॉल करते हैं तो ये नहीं चलता है। इस तरीके से ये आवाज़ करता है। तो आज की वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। तो चलते हैं वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आपको बताते हैं स्टेप बाय स्टेप किस तरीके से इसको ऑफ किया जाएगा। तो आपको क्या करना है, सिंपली एक बार आपको सेटिंग पे प्रेस करना है। जैसे आप इस पर प्रेस करेंगे, आपकी फिर आवाज़ करना शुरू कर बोलना शुरू कर देगा। ठीक है, आपको दो बार इस पर कंटिन्यू 2 बार इस पे प्रेस करना है इस तरीके से। जैसे इस तरीके से आप इस पे प्रेस करेंगे, ऑटोमेटिक ये ओपन हो जाएगा। अगर एक बार प्रेस करते तो ये ओपन नहीं होगा, आवाज़ इस तरीके से करता रहेगा, सेट बोलता रहेगा। तो अब ये बंद कहाँ से होगा, आपको इसी तरीके से 2 फिंगर से अगर आप इसको यूज़ करेंगे तो ये चलेगा। एक फिंगर से अगर इसको चलाते हैं तो ये चलेगा नहीं। देखिए इस तरीके से आवाज़ करेगा। अगर हम इसी को 2 फिंगर से चलाते हैं तो देखिए यहाँ पर ये चलेगा, इस तरीके से चलेगा। और आपको यहाँ पर आना है, Showing items 18 to 29 of 35. एडिशनल सेटिंग्स में जाना। ठीक है, यहाँ पर आपको यहाँ पर प्रेस करना है। एक बार प्रेस करेंगे तो फिर इसी तरीके से बोलेगा, आपको इस पर 2 बार डबल टैप करना है इस तरीके से। जब इस तरीके से करेंगे तो ये आगे बढ़ेगा। फिर आपको 2 उंगलियों से इसको स्क्रॉल करना है नीचे की तरफ और यहाँ पर एक्सेसिबिलिटी एक का एक ऑप्शन आता है। यहाँ पर देखिए, अभी ये खुद बताएगा। तो इस पे आपको 2 बार प्रेस करना है और यहाँ पर आपको टल्क बैक का जो है ये ऑप्शन यहाँ पर ऑन है, आपको इसको बंद करना है। तो आपको इसको 2 बार प्रेस करना है और यहाँ पर ये एक्सेसिबिलिटी जो है वो इस पर ऑन है, हमें इसे बंद करना है, ऑफ करना है। तो हम इस पर एक बार प्रेस करते हैं, फिर आपको इस पर 2 बार प्रेस करना है और यहाँ पर स्टॉप टल्क बैक का एक ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर हमें इसको ऑफ करना है। ठीक है, एक बार प्रेस करेंगे तो फिर भी ये आवाज़ करेगा। तो एक बार हम आपको दिखा देते हैं। तो हम इस पर 2 बार क्लिक करते हैं, फौरन ये आवाज़ आना बंद हो जाएगा। देखिए ये ऑफ हो चुका है। अब हम यहाँ से कुछ भी कर सकते हैं। देखिए अब एक उंगली से हम इसको एक फिंगर से इसको चला सकते हैं। आई होप गाइस कि आपको समझ में आ गया होगा कि Redmi 5A का किस तरीके से टल्क बैक बंद किया जाएगा। अगर वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बिल को ऑल पे प्रेस कर दें। इसलिए मैं इस तरीके से इंटरेस्टिंग और मजेदार वीडियो लेकर आता रहता हूँ गाइस। चलते फिर किसी नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए टाटा बाय बाय। अगर आप हमारे लेटेस्ट वीडियोस के बारे में जानना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस